ये सेंसर जिसे वीवीटीआई सेंसर के नाम से भी जाना जाता है, जब आपकी गाड़ी की पिक डाउन हो या आपकी गाड़ी का टाइमिंग आउट हो, तो इस सूरत में जब गाड़ी का टाइमिंग आउट होगा तो गाड़ी की पिक खराब होगी और गाड़ी का जब ये सेंसर काम नहीं करेगा फिर भी पिक खराब होगी। तो आपने करना क्या है, ये वीवीटीआई सेंसर जस्ट बैटरी की दो वायर प्लस नेगेटिव दोनों में से किसी एक साइड पे लगा सकते हैं। लगा के आपने इसको स्प्रे के साथ साफ करना है। उस दौरान आपने बैटरी को प्लस और नेगेटिव ऐसे टच करते रहना है। ये टिक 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 की आवाज करेगा और ये अंदर से क्लीन होगा और आप देखिएगा कि आपकी गाड़ी का जो पिक का इशू आ रहा था वो सॉल्व हो गया। तो पिक के इशू को सॉल्व करना चाहते हैं, टैपर्ड कवर के ऊपर ये लगाइए वीवीटीआई सेंसर जो कि टाइमिंग के साथ लगाया जाता है। इस सेंसर को साफ करें, आप देखेंगे आपकी गाड़ी का अच्छा खासा पिक और माइलेज का फर्क आ गया। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार एसी, गुजरांवाला रोड, जिना चौक, आफजाबाद। अल्लाह हाफिज।